बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे और ईमान की बेहतरीन हालत में होंगे। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल साइंस टीचिंग जोन और आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं फर्स्ट ईयर बायोलॉजी के न्यू सिलेबस के अकॉर्डिंग चैप्टर 11 ह्यूमन सर्कुलेटरी सिस्टम के टॉपिक कार्डिक साइकिल या हार्ट बीट को। हमारे पास जो एक कार्डिक साइकिल होता है जिसे हम कहते हैं कि एक दफ़ा हार्ट बीट हुई है, वो किस तरीके से होता है, कैसे वो हार्ट बीट करता है, उसको हम देखेंगे। सबसे पहले हम इसकी डेफिनेशन को देखते हैं और साथ फिर हम इसमें आर्ट्रियल सिस्टोल, वेंट्रिकल सिस्टोल और डायसिस्टोल को देखेंगे। इसकी डेफिनेशन क्या है कि द हार्ट वर्क इन अ कंटिन्यूस साइकिल। अब आपको पता है दिल जो होता है वो हमेशा धड़कता रहता है, हमेशा खून पंप करता रहता है, तो ये एक कंटिन्यूस साइकिल चलता ही रहता है। सबसे पहले इसके जो चैम्बर्स होते हैं वो रिलैक्स होते हैं और इन चैम्बर्स के अंदर खून भर जाता है। फिर यही चैम्बर्स उसके जो होते हैं वो कॉन्ट्रैक्ट करते हैं, तो ये ब्लड को क्या करते हैं, बॉडी के डिफरेंट पार्ट्स तक पहुंचा देते हैं। ये जो एक दफ़ा रिलैक्स होना, एक दफ़ा कॉन्ट्रैक्ट होना, ये जो एक कंप्लीट सीक्वेंस चलता है उसे हम कहते हैं कार्डिक साइकिल या एक हार्ट बीट कहते हैं। ये आपके पास डेफिनेशन जो है शॉर्ट क्वेश्चन के तौर पर भी पूछी जा सकती है, तो इसलिए आपने शॉर्ट के लिहाज से डेफिनेशन को लाजमी तैयार करना है। देन हमारे पास आते हैं कार्डिक साइकिल के फेजेस क्या होते हैं। पहले है डायस्टोल। अब डायस्टोल है तो इसमें क्या होना है, दोनों मतलब आर्ट्रिया भी और वेंट्रिकल्स भी, ये क्या करते हैं, दोनों रिलैक्स होते हैं। दोनों जो आर्ट्रिया होते हैं लेफ्ट और राइट दोनों, वो ब्लड से फिल हो जाते हैं। और ब्लड कहाँ से आता है, लार्ज वेन्स के थ्रू आता है। फिर ये जो फेज़ होता है जिसमें आर्ट्रिया भी रिलैक्स होते हैं और वेंट्रिकल्स भी रिलैक्स होते हैं, इस फेज़ को क्या कहा जाता है, डायस्टोल। और इसमें क्या होता है, आर्ट्रिया ब्लड से फिल हो जाते हैं। इस फेज़ की ड्यूरेशन कितनी होती है, 0.4 सेकेंड होती है। उसके बाद आर्ट्रियल सिस्टोल देखें तो इस आर्ट्रियल सिस्टोल के अंदर आर्ट्रिया कॉन्ट्रैक्ट करते हैं। अब यहाँ पे खून आर्ट्रिया दोनों के अंदर खून फिल हो गया था, अब क्या होना है, आर्ट्रिया कॉन्ट्रैक्ट करेंगे। क्यों? क्योंकि उनके अंदर जब ब्लड आता है तो वहाँ पे ब्लड प्रेशर इंक्रीज हो जाता है। ब्लड फिर आर्ट्रिया के कॉन्ट्रैक्ट होने की वजह से वेंट्रिकल्स में आ जाते हैं। वेंट्रिकल्स और आर्ट्रिया के दरमियान क्या मौजूद होते हैं, ट्राइकस्पिड और बाइकस्पिड वॉल्स। और इस साइकिल की ड्यूरेशन कितनी होती है, जस्ट 0.1 सेकेंड होती है। देन हमारे पास आता है वेंट्रिकुलर सिस्टोल। अब आर्ट्रिया से वेंट्रिकल्स में खून आ चुका है, अब वेंट्रिकल्स कॉन्ट्रैक्ट करते हैं और ये पंप करते हैं ब्लड को पल्मोनरी आर्टरी और एओर्टा की तरफ। यहाँ पर अब ट्राइकस्पिड और बाइकस्पिड वाल्व क्लोज हो जाते हैं और पल्मोनरी और एओर्टिक वाल्व ओपन हो जाते हैं। इसकी जो ड्यूरेशन होती है वो कितनी होती है, 0.3 सेकेंड। अब मैं आपको इसको डायग्राम की फॉर्म में बताती हूँ। ये हमारे पास है जी डायस्टोल। डायस्टोल में क्या होता है, आर्ट्रिया भी और वेंट्रिकल्स भी दोनों क्या होते हैं, रिलैक्स होते हैं। दोनों रिलैक्स होते हैं तो आर्ट्रिया के अंदर क्या हो जाता है, खून भर जाता है। इसके में खून भरने के इसमें ये टाइम लेता है 0.4 सेकेंड। आर्ट्रिया में खून भर गया है तो अब आर्ट्रिया से खून क्या करता है, वेंट्रिकल्स में आता है। किधर आता है, वेंट्रिकल्स में। किस जरिए, ट्राइकस्पिड और बाइकस्पिड वाल्व के ज़रिए। उसके बाद जब वेंट्रिकल्स में खून आ जाता है तो फिर वेंट्रिकल्स क्या करते हैं, कॉन्ट्रैक्ट करते हैं तो खून यहाँ से एओर्टा और पल्मोनरी आर्टरी के अंदर चला जाता है और एओर्टिक और पल्मोनरी वॉल्व ओपन हो जाते हैं। बाइकस्पिड और ट्राइकस्पिड वॉल्व्स क्लोज हो जाते हैं। ये लेता है हमारे पास 0.3 सेकेंड का टाइम। उम्मीद करती हूँ आपको समझ आ चुकी होगी। ये आर्ट्रियल सिस्टोल, उसके बाद डायस्टोल और वेंट्रिकल सिस्टोल, ये तीनों आपने शॉर्ट के लिहाज से लाजमी तैयार करने हैं। देन कुछ टर्म्स आपने एमसीक्यूज बेस याद रखनी है कि एक हार्ट बीट कितना टाइम लेती है, टोटल 0.8 हमने देखा। ये 0.4 सेकेंड लेती है, ये 0.1, 4 और 1 5 में आप 0.3 प्लस करें तो 0.8। ये एक हार्ट बीट का टाइम कितना होता है, 0.8 सेकेंड। अब तकरीबन लाइफ टाइम में तकरीबन जो है 2.5 बिलियंस टाइम्स हार्ट जो है वो बीट करता है। ठीक है, ये भी आपने एमसीक्यूज की बेस पे याद रखना है। उसके बाद आपके पास एक क्वेश्चन ये पूछा जा सकता है कि जो हार्ट बीट की साउंड है
लब ढब ये कैसे प्रोड्यूस होती है? ये शॉर्ट क्वेश्चन में आपसे पूछा जा सकता है। जो हार्ट बीट है वो दो तरह की साउंड बनाती है, एक लब और एक डब। इस साउंड को हम कैसे सुन सकते हैं? स्टेथोस्कोप के जरिए। अब लब साउंड कब होती है प्रोड्यूस? जब वेंट्रिकल्स कॉन्ट्रैक्ट करते हैं ब्लड को पंप करने के लिए बॉडी के अंदर, तब ट्राइकस्पिड और बाइकस्पिड वाल्व क्लोज हो जाते हैं, तो इनके बंद होने की वजह से कौन सी आवाज़ आती है? लब। डब साउंड कब होती है? जब वेंट्रिकल्स रिलैक्स हो जाते हैं और पल्मोनरी और एओर्टिक वॉल्व्स जब क्लोज होते हैं, तब इन इन दोनों वॉल्व्स की क्लोज होने से डब साउंड प्रोड्यूस होती है। तो ऐसे लब और डब साउंड प्रोड्यूस होती है। ये आप साउंड ऑफ हार्ट बीट प्रोड्यूस, उसमें आप यहाँ से यहाँ तक भी लिख सकते हैं, ठीक है। उसके बाद आपसे शॉर्ट क्वेश्चन में पूछा जा सकता है हार्ट मरमर किसे कहते हैं? मतलब लब डब के अलावा अगर दिल की कोई और आवाज़ आ रही है, गैर मामूली आवाज़ है, उस कंडीशन को क्या कहते हैं? हार्ट मरमर। अब देखिए, ये जो हमारे पास बाइकस्पिड, ट्राइकस्पिड, पल्मोनरी एओर्टिक वॉल्व्स, ये अगर वॉल्व्स जो हैं वो प्रॉपर्ली क्लोज या ओपन नहीं होते, तो इनके थ्रू तो ब्लड ने फ्लो करना होता है, तो ब्लड फ्लो फिर प्रॉपर नहीं कर पाता। तो इसकी वजह से जो है इनके प्रॉपर क्लोज और ओपन ना होने की वजह से हार्ट मरमर हो जाता है, आवाज़ें अजीब सी आती हैं। और ये जो मरमर साउंड होती है ये लब डब की बजाय हिज इस टाइप की जो है साउंड प्रोड्यूस होती है। ये था हमारे पास आज का टॉपिक, जिसमें हमने कार्डिक साइकिल, हार्ट बीट और हार्ट बीट की साउंड कैसे प्रोड्यूस होती है उसको डिस्कस किया। उम्मीद करती हूँ आपको पॉइंट्स क्लियर हो चुके होंगे। ये तमाम पूरा टॉपिक जो है ये शॉर्ट के लिहाज से टॉपिक है आपके पास, आपने अच्छे तरीके से इसको तैयार करना है। उम्मीद करती हूँ तमाम पॉइंट्स क्लियर हो चुके होंगे। कोई भी किसी किस्म का क्वेश्चन हो तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में क्वेश्चन कर सकते हैं, इंशाल्लाह ताला मैं आपको उसका जवाब ज़रूर दूँगी। मिलते हैं इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए रखिएगा अपना बहुत सारा ख्याल, मुझे रखिएगा अपनी दुआ में याद, मुझे दें इजाज़त। अल्लाह हाफ़िज़।